हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्थी लाइफ। दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आज के वीडियो में हम जानेंगे गुड सेफ ड्रॉप, T98 पेडियाट्रिक ड्रॉप, साथ ही लिकोफ सिरप के बारे में। इन तीनों मेडिसिन का इस्तेमाल किस तरह से बच्चों में किया जाता है, किन किन दिक्कतों में इस्तेमाल किया जाता है, डॉक्टर कब कब दिया करते हैं, साथ ही रिजल्ट किस तरह का देखने को मिलता है, पूरी जानकारी दूंगा। तो वीडियो में आखिर तक जरूर से बने रहेगा। सबसे पहले बता दूं, इस गुड सेफ सिरप को मैनकाइंड कंपनी बनाती है, T98 को मैनकाइंड कंपनी बनाती है, लिकोफ को मैनकाइंड कंपनी बनाती है। कि ये सारे प्रोडक्ट मैनकाइंड कंपनी के हैं, क्योंकि मैनकाइंड कंपनी का जो प्रोडक्ट होता है अधिकतर बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं। तो नो डाउट इसके रिजल्ट आपको बेहतरीन देखने को मिलते ही हैं। अब बात करते हैं किन किन दिक्कतों में डॉक्टर इस्तेमाल क्या करते हैं। तो है एंटीबायोटिक है, एनाल, जैसे कि ये कोल्ड के लिए दिया जाता है, एलर्जी के लिए दिया जाता है। तो दोस्तों, यदि बच्चे को सर्दी, खांसी, जुकाम की शिकायत है, उसे कफ की शिकायत है, साथ ही हल्का फीवर की शिकायत है, तो उस स्थिति में बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। देखने को मिलता है बच्चों को 2 साल के अंदर काफ़ी ज़्यादा कोल्ड की शिकायत होती रहता है, अक्सर फीवर की शिकायत होती रहती है। तो उन सारी दिक्कतों में डॉक्टर इस T98 ड्रॉप को देंगे। 1 साल के अंदर का बच्चा होगा तो इसे देंगे उसकी फीवर को कम करने के लिए। साथ ही एंटीबायोटिक के रूप में इस गुड सेफ ड्राई सिरप को दे सकते हैं। 1 साल से ऊपर का बच्चा होगा तो इस गुड सेफ सिरप को दे सकते हैं, नहीं तो इसका ड्रॉप फी आता है 25 mg का। साथ ही दोस्तों, 1 साल से बड़ा होगा तो लिकोफ सिरप को देंगे। लिवोसिट्रिजाइन पाया जाता है कंपोजिशन के रूप में, इसमें सेफोडोक्सिन पाया जाता है कंपोजिशन के रूप में, ये पैरासिटामोल है। दोस्तों, इन तीनों का एक साथ इस्तेमाल करने पर आप देखेंगे बच्चे में कोल्ड की शिकायत है, फीवर की शिकायत है, कफ की शिकायत है, तो उन तीनों के लिए इसका इस्तेमाल डॉक्टर बहुत ही ज़्यादा क्या करते हैं। फ्रेंड्स, इसकी सही डोज क्या है, कितनी पिलानी है, कैसे पिलाना है, तो इसकी जानकारी बच्चे के वेट, उसके वजन और उसकी कितना मंथ हो रहा है, उसे कितना एज हो रहा है, उस हिसाब से बताई जा सकती है। तो बच्चे के वेट एंड एज के हिसाब से ही सही डोज कैलकुलेट करके बताया जाता है। तो सही डोज जानने के लिए यदि आप मुझे कमेंट करके बच्चे के वेट एंड एज बताएं तो मैं आपको सही डोज बता सकता हूँ। फ्रेंड्स, ओवरऑल इस मेडिसिन को आप खुद से मेडिकल शॉप से लेकर के नहीं यूज करना है, डॉक्टर ही इसे प्रिस्क्राइब क्या करते हैं, दिया करते हैं। मैं आपको नॉर्मल इन्फॉर्मेशन के लिए, आपको जानकारी के लिए यह वीडियो बना रहा हूं। दोस्तों, इसे पिलाने के बाद रिजल्ट किस तरह का देखने को मिलता है, साथ ही क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, तो बता दूं, सबसे पहले रिजल्ट तो आपको बेहतरीन देखने को मिलेंगे ही। बच्चे को बुखार हुआ है, कोल्ड की शिकायत है, नाक बह रही है, बार बार छींक रहा है, कफ की शिकायत है, तो इन सारे दिक्कतों को दूर करने के लिए नो डाउट बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं। अब बात करें साइड इफेक्ट की, तो किस तरह का कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता। इस लिवोसिट्रिजाइन को पिलाने के बाद अक्सर थोड़ी सी सुस्ती और नींद की शिकायत बच्चे में हो सकती है, ज़्यादा परेशानी नहीं होती है। दोस्तों, ओवरऑल इसका रिजल्ट अच्छा देखने को मिलता है, कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता। फिर भी इसे पिलाने के बाद यदि बच्चे में कोई दिक्कत, कोई साइड इफेक्ट, कोई परेशानी आप देख रहे हैं तो मेडिसिन को यूज करना तुरंत बंद कर दें और इसकी जानकारी आप अपने डॉक्टर को तुरंत दें। ओवरऑल इसका कोई साइड इफेक्ट ज़्यादातर देखने को नहीं मिलता। दोस्तों, अब वीडियो के आखिर में जान लेते हैं क्या बच्चे में यूज करना चाहिए, सेफ है, सही है। हाँ, यदि बच्चे को परेशानी है तो डॉक्टर दे सकते हैं और आप यूज कर सकते हैं, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में आखिर तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।